इश्यू ये है कि ये देखें अपना फुटप्रिंट कम करना चाह रहा है और जो रिलायंस है वो लोकल एक्टर्स के ऊपर करना चाह रहा है मतलब अगर अमेरिका हमेशा जो है या एक जिसे कहते हैं गैर मुतिन मुद्दत तक अगर किसी जगह डिप्लॉय रहे तो उसका मतलब ये होता है कि फिर वो वहां की जो रियासत है वो अपने पाओं पे खड़े नहीं हो सकती ये भी जरूरी है तो ये एक चिकन एंड एग प्रॉब्लम है कि भाई आप जो है किस हद तक रहें और किस हद तक जो है थोड़ा सा पुल, पुल आउट करें तो मैं समझता हूं कि ये उस चीज का हिस्सा है तकरीबन आठ साल की जंग के बाद पूरी तरीके से अमरीकी फौजें निकाल दी गई थी थो, थोड़े बहुत दस्ते रह गए थे जो कि डिप्लोमेटिक सिक्योरिटी और दीगर और जो अमेरिकन एम्बेसी और, और तनसीबा के ऊपर उनको तैनात किया गया था वहां के लिए जरूरत थी लेकिन तमाम कॉम्बैट ऑपरेशन दिसंबर इकतीस दो हजार ग्यारह को खत्म हो गए थे फिर तीन साल के बाद देखा कि दाइश उबर के सामने आ गई, तो फिर अमरीका को दोबारा जाना पड़ा लेकिन इस दफा जो है जो तादाद थी वो पांच सात हजार के करीब थी फौजियों की उतनी बड़ी नहीं थी जो पहले थी मैं समझता हूं कि वहाँ की जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं इस बात की अमत है कि अगर उनको मतलब वहाँ पे सियासी इस्तेकाम हो तो वो काम कर सकती है फिर ये भी याद रहे कि ये जो दाइश के खिलाफ जंग हुई थी दो हजार चौदह uh, में शुरू हुई थी और अपना पिछले साल या उससे पिछले साल जब मौसल को दोबारा से आ, बगदाद ने फतह कर लिया था इराकी हुकूमत ने तो उसमें पेश पेश कौन थे वही थे इराकी सिक्योरिटी फोर्सेस थी आर्मी पुलिस स्पेशल फोर्सेस इंटेलिजेंस एजेंसीज तो वो लोग थे आगे तो मैं समझता हूँ कि वो आ, उन, उनके अंदर एक वाल किरदार अदा कर सकते हैं लेकिन उसका दारो मदार जो है सियासी स्टेबिलिटी के ऊपर है और अमेरिका की ट्रूप्स की उस उस लेवल पे जरूरत नहीं है जब तक इराक में सियासी इस्तेकाम नहीं आता तो दाइश के ऊपर का कभी चांसेस हैं दाइश वैसे भी जो है कार्रवाई अपनी दोबारा से शुरू कर चुकी है इसी तरीके से जो है शिया मलेशिया ग्रुप्स हैं लेकिन वो उनका ताल्लुक जो है वो कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप है रियासत के साथ तो वो अनासर हैं वो रियासत के मुखालफी नहीं है तो मैं समझता हूं कि हालात ऐसे हैं कि ऐसा नहीं है कि अगर अमेरिका वहां से निकल जाएगा तो खुदा नखास्ता जो है वो आसमान टूट पड़ेगा तो वो आई I मीन mean, रिस्क होता है और रिस्क जब तक लिया ना जाए तो पता नहीं चलेगा कि आप जो है जो दाम उठाया है वो सही है या गलत है